हमें बहुत अच्छी तरह से सुनाई देती है। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि ये जो सारी छोटी मोटी आवाज़ें हम अलग से रिकॉर्ड स्टूडियो में रिकॉर्ड करके वो सीन में ऐड करते हैं, जिन आवाज़ों को हम रियल में रिकॉर्ड नहीं कर सकते। तो उन्हीं सारी आवाज़ों को फेक रिकॉर्ड किया जाता है फॉली स्टूडियो में, और इसे आवाज़ें रिकॉर्ड करने के लिए स्पेशल माइक यूज़ करते हैं जो इतने सेंसिटिव होते हैं कि सुई गिरने पर भी आवाज़ रिकॉर्ड कर लेते हैं। जैसे आप देखो, कोई अगर दौड़ रहा है तो उसके सांसों की आवाज़ भी हमें बहुत अच्छी तरह सुनाई देती है, क्योंकि इसे इस पॉली साउंड से रिकॉर्ड किया जाता है और फिर उस सीन में भरा जाता है। तो यहाँ पे कुछ हम प्रैक्टिकल डेमो आपको रिकॉर्ड करके दिखाएंगे, पर ये पॉली साउंड रिकॉर्ड करने के लिए साउंड को छोड़ना बहुत ज़रूरी है। ये जो वीडियो देख रहे से आवाज़ नहीं है, आवाज़ हम इस माइक से देंगे, तो किस तरह से ये फेक आवाज़ें रिकॉर्ड की जाती है फिल्मों में। हमारा सारा